ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਚੱਲ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਪੂਰਾ ਪਾਉਣਾ ਹੈਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆਪਣੇ ਸਹਾਰੇ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ, ਉਹ 'ਚ ਤਾਂ ਬੰਦੇ ਦਾ ਵੈਸੇ ਹੀ ਕਈ ਵਾਰ ਹੌਂਸਲਾ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਚੀਜ਼ ਕਰਨੀ ਤਾਂ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਧਿਆਨ ਉਦੋਂ ਜਾਂਦਾ ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਰਿਲੈਕਸ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਜਾਂ ਤਾਂ ਆਪਸ਼ਨ ਆਪਣੇ ਪਾਸ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਸਕੇ ਲਈ ਰੋ ਲਓ ਔਰ ਬੈਡ ਪੇ ਰਹਿ ਲਓ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਹਿੰਮਤ ਕਰਕੇ ਆਪ ਆਗੇ ਬੜੋ। ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਲਈ ਵੀ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਥਾ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨਾ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਥਾ ਕਹਾਂ ਸੇ ਕਰੂੰ ਕੈਸੇ ਕਰੂੰ, ਬਟ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਹੱਥ ਪੈਰ ਮਾਰੇ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਕੰਮ ਮਿਲਾ ਜੋ ਵੀ ਥਾ, ਔਰ ਅਬ ਮੈਂ ਮਿਸ ਵੀਲਚੇਅਰ ਵਰਲਡ ਇੰਡੀਆ 2020 ਹੂੰ ਔਰ ਇੰਡੀਆ ਕੋ ਰਿਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਕਰੂੰਗੀ। ਜਨਮ ਤੋਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਜਾਂ ਬਾਅਦ 'ਚ ਇਹ ਹੋਇਆ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਐਕਸੀਡੈਂਟ? 11 ਦਿਨ ਕੀ ਥੀ ਜਬ ਜੋ ਕੇਅਰਟੇਕਰ ਆਤੇ ਉਨਕੇ ਹੱਥ ਸੇ ਗਿਰ ਗਈ ਥੀ, ਤੋ ਮੇਰਾ ਫ੍ਰੈਕਚਰ ਹੋ ਗਿਆ ਬਟ ਵੋ ਥੋੜ੍ਹਾ ਕੰਪਲੀਕੇਟਡ ਹੋ ਗਿਆ। ਜੋ ਸੋਸ਼ਲ ਐਕਸੈਪਟੈਂਸ ਹੋਤੀ ਹੈ ਕਹੀਂ ਪੇ ਬਾਤ ਕਰਨਾ, ਝਿਜਕਤੇ ਹੈ ਲੋਕ ਬਾਤ ਕਰਤੇ ਹੋਏ ਜਾਂ ਕੁਛ ਵੀ ਹੈ, ਔਰ ਜੋਬ ਕੇ ਰਿਗਾਰਡਿੰਗ ਵੀ ਕਾਫੀ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀਜ਼ ਕਮ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰੀ ਉਦੋਂ ਲੱਗਿਆ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਆਖਿਰਕਾਰ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਔਖੀ ਹੈਗੀ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਫੈਸ਼ਨ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਚੱਲੇ? ਮਤਲਬ ਅਭੀ ਹਮ ਇੰਡੀਆ ਆਈ ਥਿੰਕ ਇਸ ਤੌਰ ਪੇ ਜਬ ਵੂਮੈਨ ਇੰਪਾਵਰਮੈਂਟ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਹਾਂ ਐਸੇ ਡਿਸਕ੍ਰਿਮੀਨੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਬਟ ਡਿਸੇਬਿਲਿਟੀ ਕੇ ਸਾਥ ਬਿਲਕੁਲ ਹੋਤਾ ਹੈ ਕਿ ਕੈਸੇ ਲੋਕ ਦੇਖਤੇ ਹੈ, ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਨਕੋ ਲਗਤਾ ਹੈ ਅੱਛਾ ਯੇ ਵੀਲਚੇਅਰ ਪੇ ਤੋ ਕੁਛ ਏਲੀਅਨ ਹੋਏਗੀ ਜਾਂ ਕੁਛ ਹੋਏਗਾ। हम भी मतलब अगर हमें एक अपॉर्चुनिटी मिले या हमारी नीड्स डिफरेंट होती है, अगर हमें वो प्रोवाइड करी जाए तो हम और लोगों जैसे ही हैं। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਡੇਲੀ ਪੋਸਟ ਪੰਜਾਬੀ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਲਗਾਤਾਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਕਈ ਅਜਿਹੀਆਂ ਸ਼ਖਸੀਅਤਾਂ ਨੂੰ ਜਾਂ ਕਈ ਇੱਕ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਾਉਂਦੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਨਾ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਣਾ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕੁਝ ਕੀਤਾ ਜਾਣਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਵਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਪੁਸ਼ ਅਪ ਕਰਦੇ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਾਇਦ ਅਸੀਂ ਥੱਕ ਹਾਰ ਜਾਂਦੇ ਕਈ ਵਾਰੀ। ਸੋਮੇ ਠਾਕੁਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨੇਗੇ, ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਵੀਲਚੇਅਰ 'ਤੇ ਨੇ ਪਰ ਹੌਂਸਲਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ, ਹੌਂਸਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਬੰਦਾ ਰਾਜ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਜੇ ਕਿਹਾ ਜਾਵੇ ਜੇ ਹੌਂਸਲਾ ਟੁੱਟ ਜੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਖੁਦ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵੀ ਕਈ ਵਾਰ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੀ। ਸੋਮੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ, ਸੋਮਿਆਂ ਦੇ ਨਾਂ ਕਿਤਾਬ ਨੇ ਕਹੀ, ਅੱਗੇ ਮੈਕਸੀਕੋ ਜਾਣਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਮਾਡਲਿੰਗ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪੋਸੀਬਲ ਕਿਵੇਂ ਨੇ ਜਦੋਂ ਕਿ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹੋਵੇ? ਸੋਮਿਆਂ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਆ ਕਿ ਹੌਂਸਲਾ ਬੜਾ ਤੁਹਾਡੇ 'ਤੇ, ਅਤੇ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰੀ? ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਸ ਸਿਲਸਿਲੇ 'ਤੇ ਵੀ ਜਾਵਾਂਗੇ ਕਿ ਕਿਸ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਵਾਈਬਰ 'ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹੋ, ਪਰ ਕਿਤਾਬ ਜਿੱਤਿਆ ਤੁਸੀਂ ਆਖਿਰਕਾਰ ਉਹ ਮਾਡਲਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁੜੀਆਂ ਸੁਪਨਾ ਤਾਂ ਲੈਂਦੀਆਂ ਨੇ ਪਰ ਸਹੀ ਹੁੰਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੀਆਂ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਕਿਹਾ ਜਾਵੇ ਹੈਂਡੀਕੈਪਟ ਕਹਿਣਾ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਲੱਗੂਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੌਂਸਲਾ ਤੁਹਾਡੇ 'ਚ। ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਤਾਂ ਹੈ ਬਟ ਅਗਰ ਆਪ ਹਾਰਡਵਰਕ ਕਰਤੇ ਹੋ ਔਰ ਹਾਰਡਵਰਕ ਸੇ ਆਪਕੋ ਆਈ ਥਿੰਕ ਆਗੇ ਭਗਵਾਨ ਵੀ ਦੇਖਤਾ ਹੈ ਤੋ ਮੰਜ਼ਿਲ ਮਿਲ ਜਾਤੀ ਹੈ। ਤੋ ਮੇਰੇ ਲਈ ਵੀ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਥਾ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨਾ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਥਾ ਕਹਾਂ ਸੇ ਕਰੂੰ ਕੈਸੇ ਕਰੂੰ, ਬਟ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਹੱਥ ਪੈਰ ਮਾਰੇ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਕੰਮ ਮਿਲਾ ਜੋ ਵੀ ਥਾ, ਔਰ ਅਬ ਮੈਂ ਮਿਸ ਵੀਲਚੇਅਰ ਵਰਲਡ ਇੰਡੀਆ 2020 ਹੂੰ ਔਰ ਇੰਡੀਆ ਕੋ ਰਿਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਕਰੂੰਗੀ। ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਇਹ ਜੇ ਕਿਹਾ ਜਾਵੇ ਸ਼ੁਰੂਆਤ, ਚਲੋ ਤੁਸੀਂ ਫੈਸ਼ਨ ਕਰਨੀ ਨੂੰ ਕਦੋਂ ਤੋਂ ਕਰੀ? ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜਦੋਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਤੁਸੀਂ ਚੱਲ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਪੂਰਾ ਪਾਉਣਾ ਹੈਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆਪਣੇ ਸਹਾਰੇ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ, ਉਹ 'ਚ ਤਾਂ ਬੰਦੇ ਦਾ ਵੈਸੇ ਹੀ ਕਈ ਵਾਰ ਹੌਂਸਲਾ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਇਸ ਚੀਜ਼ ਕਰਨੀ ਤਾਂ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਧਿਆਨ ਉਦੋਂ ਜਾਂਦਾ ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਰਿਲੈਕਸ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ, ਹੌਂਸਲਾ ਤਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦਾ ਬਟ ਇਹ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਰੱਖਣਾ ਪੜਤਾ ਹੈ। ਜਾਂ ਤਾਂ ਆਪਸ਼ਨ ਆਪਣੇ ਪਾਸ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਸਕੇ ਲਈ ਰੋ ਲਓ ਔਰ ਬੈਡ ਪੇ ਰਹਿ ਲਓ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਹਿੰਮਤ ਕਰਕੇ ਆਪ ਆਗੇ ਬੜੋ ਔਰ ਜਿਤਨਾ ਵੀ ਆਪਸੇ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਜਿਤਨਾ ਵੀ ਮੈਂ ਜੋ ਵੀ ਮੁਝੇ ਮਿਲਾ ਆਈ ਥਿੰਕ ਮੈਂ ਕਰਤੀ ਗਈ, ਔਰ ਮੇਰੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਕਾ ਸਪੋਰਟ ਥਾ, ਮੇਰੀ ਮਦਰ ਕਾ ਬਹੁਤ ਸਪੋਰਟ ਥਾ, ਜਿਸਕੇ ਕਾਰਨ ਮੈਨੇ ਆਪਣੀ ਸਟੱਡੀਜ਼ ਪੂਰੀ ਕੀ, ਸਭ ਕੁਛ ਕੀਆ ਔਰ ਅੱਜ ਮੈਂ ਯਹਾਂ ਪੇ ਹੂੰ। ਸੋਮਿਆ ਇਹ ਜੇ ਕਿਹਾ ਜਾਵੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਇਹ ਜਾਣਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਜਨਮ ਤੋਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਜਾਂ ਬਾਅਦ 'ਚ ਇਹ ਹੋਇਆ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਐਕਸੀਡੈਂਟ? ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਉਹ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਦੱਸਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਵਾਰ ਵਾਰ ਬੰਦਾ ਗਿਰ ਕੇ ਖੜਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਲੋਕ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਸਮਝਣਾ ਚਾਹੁੰਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਲੋਕ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਗਿਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਦੁਬਾਰੇ ਖੜਨਾ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਜੀ ਤੋ ਮੈਂ 11 ਦਿਨ ਕੀ ਥੀ ਜਬ ਜੋ ਕੇਅਰਟੇਕਰ ਆਤੇ ਉਨਕੇ ਹੱਥ ਸੇ ਗਿਰ ਗਈ ਥੀ, ਤੋ ਮੇਰਾ ਫ੍ਰੈਕਚਰ ਹੋ ਗਿਆ ਬਟ ਵੋ ਥੋੜ੍ਹਾ ਕੰਪਲੀਕੇਟਡ ਹੋ ਗਿਆ, ਔਰ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਵੀ ਉਸਕੋ ਠੀਕ ਕਰਨੇ ਕੇ ਚੱਕਰ ਮੈਂ ਮੁਝੇ 11 ਜਾਂ 12 ਦਿਨ ਕੀ ਥੀ, ਤੋ ਮੈਂ ਕਾਫੀ ਖਿੰਚਾਂ, ਤੋ ਆਈ ਗੋਟ ਹਿਪ ਡਿਸਲੋਕੇਸ਼ਨ ਵਹਾਂ ਪੇ, ਔਰ ਵਿਦ ਇਨ ਲਾਈਕ 6 ਮੰਥਸ ਜਬ ਮੈਂ
थी तो मेरे 3 फ्रैक्चर हो गए थे, तो मसल वीक के कारण आगे मतलब कॉम्प्लिकेशन बढ़ती गई। तो वो कभी कुछ भी कह लो, मतलब वो ठीक नहीं हो पाया, बट मैंने हिम्मत रखी, आगे काम करती गई। और डॉक्टर ने थोड़ा ये भी बोल दिया था कि आप बेड पे ही रहो, ज़्यादा वो मत करो, बट मुझे स्टडीज़ का शौक था तो मैंने स्टडी पूरी करी अपनी। उसके बाद ग्रेजुएशन करी, पहले पंचकुला से अपने 12th पास करी, फिर ग्रेजुएशन करी, फिर MBA फ्रॉम पंजाब यूनिवर्सिटी, ये सब मैंने किया। उसके बाद मैं जॉब करा, फिर इस फैशन फील्ड में अपना स्टार्ट किया, जो भी मैं कर सकती थी। फैशन वाले करनी ध्यान कि गया कि आखिर इस तरफ चलो जिवें जो थोड़ी जॉब वधिया चल रही है ते जॉब दे नाल नाल फैशन वाला शौक के इक्वल तो होया या पर शुरू तो ही सीगा कि मैं फैशन दी दुनिया जावां। नहीं, मुझे ऐसा नहीं था, मैं हमेशा अपने उस पे रहती थी। मुझे ये नहीं होता था कि मुझे प्रॉब्लम है तो मुझे लोग ऐसे देखें। मुझे चाहे वो ठीक कपड़े पहनने का था, थोड़ा क्रिएटिविटी का था, मैं अपने आप को ऐसे रखती थी। तो कोई मेरे सिस्टर होते थे, एक अनीता शर्मा मेरी मेंटर है, तो उन्होंने बोला कि आप इस चीज़ पे ट्राई करो। एक फैशन डिज़ाइनर थे फिजिकली हैंडीकैप के लिए, तो वो ऐसे शूज़ करते हैं, तो आप में वो है अंदर चीज़, आप इसके लिए ट्राई करो। तो इस तरीके से मैंने स्टार्ट किया, ऐसे कुछ वो नहीं था। बट जब मुझे ऐसे मिला कि नहीं, आपका जो आउटलुक है लाइफ को देखने का बहुत पॉजिटिव है, आप औरों को भी मोटिवेट कर सकते हो, ना कि सिर्फ आप जैसे बट बहुत लोगों को, तो फिर मैंने यहाँ से स्टार्ट किया अपना। सो मैं देखा जाए जिस तरह के नाल चलो थोड़ी जे कही कि जिंदगी तो बड़ी संघर्षा भरी हैगी है तो अगे भी जिस तरह के नाल चल रहा है तो जॉब करते होंगे वे विच तो नहीं कोई किस तरह की परेशानी आती क्योंकि तुम्हें पढ़ाई भी अपनी पूरी करी 12th भी की उस बाद ग्रेजुएशन की अगे जिस तरह के नाल वधे कोई समा इस पूरे पढ़ाई के दौरान ज होर कोई लग्या कदे कि आखिरकार दुनिया मैनू किस सिंपथी की नज़र ना देखती है या मैं जो बाकियों के वांगू नहीं हैगी तो मैनू की कोई लोग ये भी कदे महसूस होया कि आखिर मेरे तो कतराते हैं कि मेरे ना नहीं कोई गल करना चाहता। हाँ बिल्कुल, हुआ मतलब इनिशियली भी कह लो या बाद में स्टडीज़ के, लाइक एक सोशल एक्सेप्टेंस बहुत बहुत जिसकी थोड़ी कमी है, बट अब अवेयरनेस जा रही है, जाग रही है। तो जो सोशल एक्सेप्टेंस होती है, कहीं पे बात करना, झिझकते हैं लोग बात करते हुए या कुछ भी है। और जॉब के रिगार्डिंग भी काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ कम है, जिस अब जैसे इवन जैसे स्पोर्ट्स है, पैरालंपिक्स हैं, उसमें इंडिया लाइक BCCI बहुत सपोर्ट कर रहे हैं हम। तो इसी में अगर फैशन फील्ड में या किसी और चीज़ में अगर मैं अच्छा कर रही हूँ या कोई और अच्छा कर रहा है, उसमें भी सपोर्ट मिल जाए गवर्नमेंट का या किसी का, तो बहुत बहुत हेल्पफुल होगा। लाइक अभी क्योंकि इस चीज़ में आई थिंक कोई सपोर्ट नहीं है इस फील्ड में। लोगों का जिस तरह जो तुम शुरुआत करी फैशन वाली क्योंकि हुण दी गल होर है हुण सोमिया दे नाम खिताब हैगा अगे मैक्सीको तुसी फिर जाना इंडिया नूं रिप्रेजेंट करना जदों शुरुआत करी उदों लग्या किसी ने कहा कि आखिरकार कि तुसी पहला अपनी जिंदगी इन्नी ज़्यादा औखी है कि फिर तुसी अगे फैशन वाले पासे चले। हाँ बिल्कुल, ऐसे लोग कहने के लिए तो बहुत मिलते हैं, मतलब कि जो आपको हर्ट ऐसे करते ने ये चीज़ा कि बिल्कुल बहुत हर्ट करती है, बट वही है कि आप या तो इसको लेके बैठ जाओ कि नहीं उसने ऐसा कहा। बहुत ज़्यादा लोग होते हैं ऐसे नेसेस दे आर, बट इसको इग्नोर करके आई थिंक आप आगे अगर बढ़ो कि नहीं चलो अगर इसमें मैं ट्राई कर लेती हूँ, कि अगर होता है नहीं होगा तो क्या फिर। तो इसमें मतलब आई थिंक ट्राई करना, और जो जिन्होंने कहा है अब उनको ये देखना, मे भी उनको भी खुशी हो कि चलो कुछ करके दिखाया। ते हुण अग्गे दे की प्लान ने कि हुण क्योंकि जदों एक तो तुहाडी ये पूरी जिंदगी दे विच जदों जॉब स्टार्ट हुई होनी उदों तुहानूं एक नवीं जिंदगी मिली कि आखिरकार चलो तुहाडा एम बन जांदा है बंदा बिजी हो जांदा है दूजे पासे हुण तुसीं फैशन वाले साइड ते जे कहा जावे उधर भी इंप्रूव कर रहे हो लगातार दोनों दे विचों की चीज़ है कि नाल नाल दोनों चीज़ां चलदियां रहन खुशी है इस चीज़ दी मन नूं तसल्ली है जो मैं कर रही हूँ अच्छा है। हाँ बिल्कुल, खुशी भी है, तसल्ली भी है, बट एक वो होता है कि थोड़ा हेल्प, एक्सेप्टेंस या काम ज़्यादा मिल जाए या प्लेटफॉर्म ऐसा मिल जाए कि जहाँ पे लोग, जैसे मैंने पहले भी कहा पैरालंपिक्स है, कुछ भी है, थोड़ा अवेयरनेस और जागरूकता होती है वहाँ पे। इस फील्ड में कम है अभी भी, जैसे मैं काम करती हूँ, जैसे जो मेरे डायरेक्टर हैं वो बहुत हेल्पफुल है, उन्होंने मुझे ऑफ दिया है, जो भी है मतलब कॉपरेट कर रहे हैं वो। और आगे जाने के लिए भी मैं सोच रही हूँ कि कहाँ से प्लेटफॉर्म खुलते रहें, ताकि
मेरे जैसे कोई आने वाले हो तो उनके लिए मैं हेल्प कर सकूं, तो मतलब ये चीज़, ये प्लेटफॉर्म की मैं अब सर्च कर रही हूँ। पर देखा जाए आम जिंदगी दे विच जिवें देखते हैं कि मोस्टली कुड़ियां वास्ते परेशानियां बहुत होंदियां नेगियां। कल्ली ये नहीं हुंदा कि आखिरकार उन्होंने पहला जित कितें पढ़न जाना है, फिर जॉब, फिर फैमिली, बहुत तरह दियां परेशानियां ये दौर दे विच आउंदियां ने। तुहानू लग्गिया कितें इस तरह का, क्योंकि चलो एक सिमती फैक्टर थोड़े नाल जरूर जुड़दा है, चलो हैंडीकैप्ट लोग कोई देखता भी है, तो कई लोग कुछ इस चीज़ को बुरा समझते पर ज़्यादातर चंगा ही समझते हैं। खैर कि ठीक है, चलो यदि हेल्प करनी चाहिए हैगी, वो कुड़ियां परेशानियां भी आउंदियां ने नाल नाल इस परेशानी ने। बिल्कुल आती है, मतलब अभी हम इंडिया आई थिंक इस दौर पे है जब वुमेन एम्पावरमेंट हो रही है, बट तब जब मैं थी तो इतना वो नहीं था कि हाँ ऐसे डिस्क्रिमिनेशन नहीं हुआ, बट डिसेबिलिटी के साथ बिल्कुल होता है कि कैसे लोग देखते हैं या मदद करते हैं, सिर्फ सिंपैथी के कारण कोई लोग आके बात कर लेते हैं, तो उससे मतलब हमेशा लाइक मैं दूर रही हूँ कि मुझे वैसा नहीं चाहिए। सिंपैथी आई थिंक मैं ये मानती हूँ 2-3 दिन की होती है, किसी ने साथ देना है तो सच में साथ दो और बात करो, और अगर हम भी मतलब अगर हमें एक अपॉर्चुनिटी मिले या हमारी नीड्स डिफरेंट होती है, अगर हमें वो प्रोवाइड करी जाए तो हम और लोगों जैसे ही हैं आई थिंक। पर लोगों को लगता कि शायद ये सी इन्हां नाल गल ना करिए। हाँ तो वही है, वो सोसाइटी की अवेयरनेस नहीं है, उनको लगता है अच्छा ये व्हीलचेयर पे तो कुछ एलियन होएगी या कुछ होएगा, तो ये तो मैंने लाइक स्कूल में या अपने मतलब काफ़ी जगह फेस किया है, बट अब है कि चेंज हो रहा है और मैं इसको एजेंडा को ही लेके निकली हूँ कि ये जो सोच है एक एक वर्ड इंक्लूजन वो मैं इंडिया में स्प्रेड करना सब चाहती तो ज्यादा हूँ। परेशानी देखते हैं कि स्कूल टाइम दे विच आपां देखिया जिवें कि आम तौर ते रहिंदा कि स्कूल टाइम हर किसी दे याद रहिंदा है। स्कूल टाइम दे विच चाहे शरारतां होण, चंगा समां होवे, पर उहदे नाल कई चीज़ां दी इस तरह दी भी हुंदी है भी जिवें जिस तरह बाकी बच्चे ने गए, ओह तुहानूं किस तरह रिएक्ट करदे ने। तुहानूं लगी इस चीज़ां दी कोई अलग लग्या कदे जां नहीं सारे हेल्पफुल सीगे? हाँ होते हैं, बट मैंने जैसे जैसे बच्चे होते हैं उनके जो पेरेंट्स उनको सिखाते हैं तब वो नहीं होता, तो मेरे साथ भी हुआ है कि बहुत से लोग थे कि नहीं बात करते थे, बट मुझे लगता था अरे ये बात क्यों नहीं कर रहे हैं, या फिर ये मेरे साथ कि खुद फ्रेंड नु भी उन्ना पता नहीं हुंदा भी ये क्यों इस नहीं, तरह कर रहे हैं। वो खुद को भी नहीं होता कि ऐसा मैं कुछ गलत कर रही हूँ या कुछ हो रहा है, तो अब जाके मतलब ये होता है कि ये आपकी आई थिंक परवरिश या जो भी आपके पेरेंट्स के ने आपको क्या दिया है, तो अगर ये आई थिंक आज की जनरेशन को अवेयरनेस मिले तो उनके आने वाली जो आगे यूथ होगी वो ऐसा नहीं डिस्क्रिमिनेशन करेगी, तो मैं मतलब उनकी भी गलती नहीं है, बट हाँ थोड़े जो फ्रेंड्स थे वो नहीं बन पाए जो बन सकते थे शायद। खुद दिमाग दे विच एक गिला तो नहीं आया कि जो मैं ठीक होंगी शायद ये लोग मेरे फ्रेंड्स होंगे? हाँ बिल्कुल होता है, क्यों नहीं होता, क्योंकि शायद जिस तरीके से मैं बात कर रही हूँ या कुछ है या सोचा, एटलीस्ट टच वुड वो नॉर्मल है, तो उससे पहले मेरे जो व्हीलचेयर आ जाती थी या कुछ वो देखते थे लोग, तो उसके कारण थोड़ा झिझकते थे बात करने के लिए, बट अब मैं अच्छी लाइक पॉजिटिव साइड देख रही हूँ कि ये बदल रही है और मुझे और इसको बदलना है, कैसे बदलना है, जैसे फॉरेन में चीज़ें होती हैं मतलब ड्राइव कर सकते हैं कुछ भी चाहे जो मर्जी फैसिलिटी है, तो अगर वो इंडिया में आ जाए तो आई थिंक सब नॉर्मल हो एक जाएगा। लास्ट चैनल दसो कि हुण तां देखा जाए स्पेशली थोनों देखते भी होने हैं जो मार्केट जाते होंगे, या जो कहा जाए चलो फैमिली फंक्शंस तो रहेंगे ही है, चलो थोड़े रिलेटिव है ने बाहर, इस दौर के फैशन दुनिया के आने तो बाद कोई चीज़ां बदलियां खुद को महसूस होया कि नहीं मैं अच्छा कर रही हाँ कि लोग स्पेशली तौर पर मैं सल्यूट भी कर रहे हैं तो देख भी रहे हैं कि हाँ ये कुड़ी ने कमाल करती है? हाँ थोड़ा बहुत चेंज हुआ है, मैं बिल्कुल वैसी ही हूँ जैसे पहले थी, चाहे कपड़े पहनने में चाहे कुछ भी मतलब अब बट हाँ दूसरों को ये लगा है कि ये है कुछ कर सकती है आगे, मतलब अच्छा जब मैं चेन्नई भी गई थी तो वहाँ पे जब मैंने मॉडलिंग करी थी तो आई गॉट वेरी अप्रिशिएटेड बाय अदर मॉडल्स ऑल्सो जो नॉर्मल थे, तो वहाँ से मुझे कॉन्फिडेंस आया कि नहीं कर सकते हैं, और अगर इस फील्ड में अगर मैं आगे बढ़ सकती हूँ और एक अवेयरनेस क्रिएट कर सकती हूँ कि नहीं हम भी इस चीज़ में कुछ कर सकते हैं, तो आई थिंक बहुत अच्छा होगा। फिर क्या तैयारी किस तरह दी है हुण जिहड़ी मैक्सीको जाण दी है कि स्पेशली तौर ते कोई ट्रेनिंग वो कर रहे हो ते बाकी एक चीज़ छोटी हो दसो कि आपदे खाण पीन दा फिर किवें रखदे ध्यान, नॉर्मल डाइट है या वक्खरी रखदे हो? क्योंकि नहीं फैशन वाली कुड़ियां तो कहंदियां ने बहुत कुछ अलग तो करदियां वो। नहीं नहीं मैं तो नॉर्मल रखती हूँ थोड़ा, हाँ 2 साल पहले जैसे मेरा एक्सीडेंट हो गया था जिसमें मेरे नीज फ्रैक्चर हो गए थे, तो
तो मैं 2 साल तक बेड रिडन थी, तो अब मैंने रिकवर किया है, तो हल्का सा हेल्थ इश्यूज़ और वीकनेस हो गई थी, बट खाने पीने का अब मैं नॉर्मल अच्छे से रख रही हूँ, जो भी प्रोटीन डाइट है, और मेरा ट्रेनर आता है ताकि मसल्स और जो भी मतलब वहाँ पे मैं अच्छे से अपने आप को रिप्रेजेंट कर सकूँ, तो वो तैयारी मैं कर रही हूँ अपनी ओर से। एक जिवें लगातार तुसीं व्हीलचेयर ते रहना, होर भी प्रॉब्लम्स कोई क्रिएट होंदियां ने इहदे नाल? चलो एक तां जिहड़ी जे कह दईए लाइफ ने जिंदगी ने देती प्रॉब्लम, इहदे नाल होर प्रॉब्लम्स क्रिएट होंदियां ने कि नाल होर कोई इशूज होंदे ने कि प्रॉब्लम बॉडी नूं? हाँ बहुत होते हैं, जैसे लॉन्ग आवर सिटिंग जब होती है आपकी तो बैक में प्रेशर पड़ता है और शिफ्टिंग में प्रॉब्लम होती है, तो ये सब इश्यूज आपको लाइक सिटिंग में काफ़ी ज़्यादा होते हैं। और अगर आपको जैसे ट्रैवलिंग करनी हो तो एज सच आपके पास यहाँ कार नहीं होती जिसमें व्हीलचेयर अंदर चल जाए, जबकि बाहर इजीली मिल जाती है, तो ये सब चीज़ें हैं फेस करनी पड़ती हैं चैलेंजेस। बेस्ट ऑफ लक कि आखिर हुण मैक्सिको जाना सो मैंने, पर जिवें कहिंदे हुंदे आ कि लगातार जे देखिया जावे कि कुदरतों आम तौर पर जदों इस तरह की कोई जिंदगी जिंदगी दे दौर दे विच कोई अजिहा बुरा समा आ जाए तो आखिरकार शिकवा कराया जाता कि आखिर कुदरत ने दिता की, पर कुदरत जदों मुड़ के दिंदी है तो वो इस तरह की उदाहरण सामने आउंदियां ने कि मैंने दिता तो बहुत कुछ शायद ने समझा नहीं, पर समझण दे नाल कह सकते हैं कि यही वो कहानियां ने कि आखिरकार भावें व्हीलचेयर पर है सो मैं पर बाकी किसी नालों घट नहीं, हालांकि उपरी कहांगे क्योंकि कला सिमती तौर पर किसी को देखिए वो भी जायज़ नहीं, सिमती वो होंगी है जो असी किसी के लिए स्पैशली कोई आपदियाँ वेव्स करते हैं, पर आखिरकार वो किते काम जो सल्यूट हों कहानी असल होंगी है। सोमया जे कहा जाए कि जिस तरह के नाल हुण फैशन की दुनिया के जा रही है अगे वध रही है तो नाल नाल जे देखा जाए आपकी जिंदगी जीण के नाल कला यही नहीं कि इस पासे नूं बल्कि जॉब भी करती है तो आम किसी कुड़ी नालों घट नहीं। सीनियर वीडियोलिस्ट कमल दास मिसिंग डेली पोस्ट पंजाबी पंचकूला।